उठ भाई उठ, आज का दिन है कुछ बदलने का। उठ जा, आज का दिन है कुछ कर गुजरने का, जिंदगी को बदलने का, अपने सपनों को पाने का, अपनी बुराइयों को मौत के घाट उतारने का। उठ जा, क्योंकि सोने से कुछ नहीं बदलेगा, उठकर ही तेरा खून खौलेगा। सोए रहने से तेरा ये खून बर्फ बन जाएगा। फिर तू सोच अपनी जिंदगी में क्या कर पाएगा। यदि समय से पहले उठ गया तो इन सब से काफी आगे हो जाएगा, नहीं तो तू पीछे रह जाएगा। सोच मत अब तू कि बस 5 मिनट में उठ जाऊंगा, क्योंकि ये साला 5 मिनट तेरा पूरा दिन खा जाएगा। मत कर अब कोई बहाना और ना कर अपने साथ कोई झोल, नहीं तो कैसे पाएगा तू अपना ये गोल। सपने हैं तेरे बहुत बड़े बड़े और उनके लिए करना होगा तुझे बहुत मेहनत, लेकिन ऐसे सोते रहेगा तो कैसे चलेगा काम। सब बर्बाद हो जाएगा और कभी नहीं होगा तेरा नाम। उठ जा भाई उठ जा, आज दिन है कुछ करने का, कुछ बदलने का, कुछ कर गुजरने का। उठ जा।